So guys, I am working on a very special project right now. This is exclusive content. मैंने ऐसी कोई भी चीज़ अब तक नहीं की है. Actually मैं अपने बचपन के सारे टॉयज देख रहा था और मुझे काफ़ी सारी चीज़ें मिली. तो बचपन में आपकी बहुत सारी चीज़ें फेवरेट होती है, वैसे ही मुझे एक फेवरेट चीज़ मिली है. छोटा सा डब्बा है, मैं आपको खोल के बता देता हूँ. इसमें मेरे छोटे छोटे टैजोज है. मैं चीटोस खरीदता था सिर्फ ये टैजोज ढूंढने के लिए और ये टैजोज मिलने के लिए. तो इसके अंदर एक बैटमैन का टैजो है, आप देख सकते हो. आप देख सकते हो ऐसे टैजो काम करता है. तो बैटोमोबाइल है और बैटमैन है. तो ऐसे मैं रोज चीटोस खाता था, मम्मी से चीटोस खरीदता था. 10 रुपए लगते थे तभी, 10 रुपए बहुत होते थे और मम्मी को पसंद नहीं था मुझे चीटोस खिलाना, तो भी मुझे देती थी क्योंकि प्यार होता है बच्चों के लिए. वो चीज़ है, ठीक है. बट मैं ये वीडियो होने वाला है रिस्टोरेशन प्रोजेक्ट. काफ़ी ज़्यादा एक डिफरेंट वीडियो है. मैं ऐसे यूट्यूब पे वीडियोस देखता हूँ, तो वैसे ही मैंने सोचा क्यों ना एक रिस्टोरेशन वीडियो बनाऊँ, क्योंकि मुझे एक कार मिली, हॉट व्हील्स की छोटी सी कार. ये हॉट व्हील्स की कार मेरे भाई को मिली थी, बड़े भाई को. मे बी उसके हैप्पी मील में, अभी मैंने थोड़ा रिसर्च किया तो दिस इज अ हैप्पी मील टॉय जो मैकडोनल्ड्स में मिलता है. एंड इट इज़ वर्किंग परफेक्टली, मतलब स्लाइड होती है, ग्लाइड होती है. और आई ऑल्सो रिमेंबर द डे फेंटली जिस दिन इसे मेरे भाई ने पूरा स्प्रे पेंट कर दिया था इस कलर में, सिल्वर कलर में, बिकॉज आई डोंट नो व्हाई. सो दिस इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ माई चाइल्डहुड और इसे मैं आज थोड़ा रिस्टोर करने जाने वाला हूँ. एंड लेट्स ट्राई कैसे बनती है, लेट्स सी. तो इसको आई एम गोइंग टू टेक इट बैक टू द कंडीशन व्हाट इट वाज. So yeah, without wasting any more time, let's get to the DIY itself. Guys, I'll just show you how the car is looking like right now, and it rolls pretty nicely. तो रोलिंग मैकेनिज्म बिल्कुल ख़राब नहीं हुआ है, पर इसके ऊपर पेंट है जो काफ़ी वियर्ड लग रहा है. तो आई एम गोइंग टू चेंज दिस एंड गिव इट अ वेरी नाइस लुक. तो मैं काफ़ी ज़्यादा एक एमेचर रिस्टोरेशन करने वाला हूँ. आई एम गोइंग टू पेंट इट विद एक्रेलिक्स. तो गाइज ये हमारा छोटा सा DIY प्रोजेक्ट काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल हुआ. उसमें मैंने थोड़े और डिटेल्स ऐड कर दिए. आई रोट द वर्ड पुलिस ऑन द कार और थोड़े बुलेट मार्क्स और थोड़े और डिटेल्स ऐड कर दिए, तो आपको बता देता हूँ. सो एज यू कैन सी थोड़े से बुलेट मार्क्स हैं एंड ऊपर वर्ड पुलिस है. सो मैंने अपना एक ग्लिटर, ब्लैक ग्लिटर पेन यूज़ किया ये लिखने के लिए. सो इट विल एक्चुअली टेक अ लॉट ऑफ टाइम टू ड्राई. सो गाइज द होल DIY प्रोजेक्ट वाज अ ग्रेट सक्सेस. मतलब आई डिड नॉट एक्सपेक्ट द कार टू लुक दिस ब्यूटीफुल. एंड आप ये किसी भी अपने फ्रेंड्स को गिफ्ट कर सकते हो. अगर आप अपने कजन्स के साथ बचपन में ऐसे सारे टॉयज़ के साथ खेले हो तो आपके काफ़ी ज़्यादा मेमोरीज अटैच्ड होंगे. तो यू कैन डू दिस DIY प्रोजेक्ट एंड गिफ्ट दिस कार टू देम. सो दे विल बी रियली हैप्पी. अगर मुझे मेरा कोई कज़न ऐसी मेरी बचपन की कार कलर करके गिफ्ट करता, रिस्टोर करके गिफ्ट करता, तो मैं बहुत ज़्यादा खुश होता. तो पेंटिंग का जो थोड़ा पार्ट था जो सेल्फ एक्सप्लेनेटरी था, इतना मैंने उसको शूट नहीं किया, पर आपको समझ ही गया होगा. सो गाइस एक छोटी सी अलग सी डिफरेंट सी DIY वीडियो थी जो मैंने रात के देख सकते हो 12 बजे, ऑलमोस्ट 12 बजे DIY खत्म किया, क्योंकि ऐसे ही मुझे वो क्रिएटिविटी का कीड़ा लग गया था. अपने कजन्स को ये वीडियो जरूर बताना जो आपके साथ ऐसे बचपन में कार्स के साथ खेलते थे. एंड वेल गाइस, दैट वाज इट फॉर दिस वीडियो. थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो. आई एम डीप लाइफ. आई मेक आर्ट रिलेटेड कंटेंट, आई मेक DIY related content like this, and I'll see you in the next one.